आज हमारे बीच एक ऐसे अदाकार जो अपनी जवानी में पहचान बनाने के लिए कभी मोहताज नहीं हुए। उनका अंदाज, उनका तरीका, यानी कि मैं बात कर रहा हूँ दिलीप साहब की, जो आज सुबह 7 बजे मुंबई के हिंदुजा अस्पताल में उन्होंने आखिरी सांस ली है और वो हमारे बीच से चले गए हैं, लेकिन दिलीप कुमार की यादें हमारे मन में रहेंगी, दर्शकों के मन में रहेंगी। दिलीप कुमार एक ऐसा नाम था फिल्म जगत में कि कोई भी दिलीप दादा का नाम सुनता तो उनका सम्मान करता। आज भी दिलीप दादा के गाने लोग गुनगुनाते हैं जो उन्होंने फिल्म में गाए थे। आइए देखते हैं एक ऐसा सफर दिलीप दादा का। दिलीप कुमार का जन्म 11 दिसंबर 1922 को पेशावर बितरानी भारत में हुआ था, जिनका जन्म का नाम यूसुफ खान था। ये हिंदी फिल्मों के एक प्रसिद्ध और लोकप्रिय अभिनेता थे, जो भारतीय संसद के उच्च सदन राज्यसभा के सदस्य भी रह चुके हैं। दिलीप कुमार को उनके दौर का बेहतरीन अभिनेता माना जाता था। 63 दुखद भूमिकाओं के लिए मशहूर होने के कारण उन्हें ट्रेजेडी किंग भी कहा जाता था। उन्हें भारतीय फिल्मों के सर्वोच्च सम्मान दादा साहब फाल्के पुरस्कार से सम्मानित किया गया। इसके अलावा दिलीप कुमार को पाकिस्तान का सर्वोच्च नागरिक सम्मान निशान ए इम्तियाज से भी नवाजा गया है। आज फिल्मी दुनिया को एक बड़ा झटका जब लगा जब मशहूर अभिनेता दिलीप कुमार का सुबह 7 बजे मुंबई के हिंदुजा अस्पताल में निधन हो गया, जिससे उनके चाहने वालों का दुख का पहाड़ टूट पड़ा है। दिलीप दा के निधन पर रुहेलखंड समाचार उनके परिवार के साथ इस दुख की घड़ी में खड़ा है। होशियार बार सस्ते में निगाह रहे वलीहे सल्तनत साहिबे आलम शहजादा नूरुद्दीन मोहम्मद सरी जलवा फरोज होते हैं। ओल बेले पंची तेरा दूर ठिकाना है, छोड़ी जो डाली एक बार वहाँ कब लौटे आना है। तुम्हारे चरणों पर सर रखने के लिए सब कुछ तुझ समझ कर ही आई थी। घर की इज्जत, कुल की मर्यादा का कुछ भी ख्याल नहीं रहा। मुझे बिल्कुल भूल गई हो। जैसे चंचल चिताबी पर मुझे कोई विश्वास नहीं। एक तो हमसे छोटी जात के ब्राह्मण, दूसरे पड़ोस में संध्याना। बड़े आए हैं जमींदार, ऊंची जात वाले ब्राह्मण। हम नीची दांत वाले ब्राह्मण हैं तो उनके घर मांगने नहीं जाते। प्रेम करना और बात है, रुख का मुँह कुछ और। क्यों पारो की याद हर वक्त सताती है मुझे, जो मैं उसे नहीं भुला सकता। देखो ना, मैं पार्वती को कितना चाहता हूँ, वो भी मुझे कितना चाहती थी, लेकिन समाज ने नहीं चाहा। पर जब तक मैं जिंदा हूँ चंद्रमुखी, मैं तुम्हें कभी नहीं भूल सकूंगा। तुम्हें देखने की प्यास कभी नहीं बुझेगी।